तो माशाल्लाह 2 मोटरसाइकिलें जाने लगी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो माशाल्लाह भाईजान ने 2025 मॉडल CG125 लिया। तो चेक करें, ब्लैक कलर लिया। तो भाईजान आपको ये कैसी बाइक लगी है 2025 मॉडल? जी माशाल्लाह बहुत अच्छी है। तो भाईजान आपको कैसी लगी है? बहुत अच्छी है माशाल्लाह। तो ये भी चेक करें आप, बिल्कुल 0 मीटर। और ये भी चेक करें आप, बिल्कुल 0 मीटर। तो ये इसका साउंड आप चेक करें आप, देना भाई ये साउंड। तो भाईजान लेके जाने लगे हैं